क्या आपका पशु भी दूध कम दे रहा है या बार बार रिपीट हो रहा है? तो इसका सबसे बड़ा कारण हो सकता है मिनरल की कमी। पशुओं को दीजिए सबसे बेस्ट मिनरल मिक्सचर CRS चिलेटेड रन मिक्स शक्ति। इसके 4 बड़े फायदे हैं। दूध बढ़ेगा, पशु समय पर गाभिन होगा, बीमारियां दूर रहेंगी और शरीर का विकास होगा। बड़े पशु को 50-60 ग्राम और छोटे को 20-25 ग्राम रोज दे। और हाँ, ऐसी ही बेहतरीन वेटनरी जानकारी के लिए वेट डेव LSA 51 को अभी फॉलो करें।